आणि शेवटी नोटबंदीचा निर्णय त्याला देशभक्तीची झालर लावली देशाच्या जनतेला सांगितलं पन्नास दिवसामध्ये तुमच्या असणाऱ्या हजार पाचशे बदलून घ्या दोन दिवस बँक बंद होणार तिसऱ्या दिवशी या देशातली एकशे पंचवीस कोटी जनता बँकेच्या रांगेमध्ये उभी होती आपल्यापैकी अनेक जण असतील मैं अपने सर्व पिड़ेकार प्रश्न विचार जब आप लाइन में खड़े थे आप अपने मेहनत के पैसे बदल रहे थे उस समय उस लाइन में एक भी काला पैसे वाला आपको नजर आया जिसके पास काला पैसा था उसको मोदी साहब ने होम डिलीवरी का सफेद करके दिया नोटबंदी का निर्णय काफी आप कहे तो कर सकता हूं या नोटबंदी का निर्णय आरा। मोटा व्यापार पासू आज उद्योग बंद हो रहे पंधरा लाख कोटी रुपये जमा झाले त्या लाख कोटी मध्ये हजार पाचशे असा काळा पैसा आहे जो या देशाच्या सरकारकडे जमा झाला त्या लाख पाकिस्तान किती नोटा आहेत त्या आपल्या देशाच्या जनतेला सांगितल्या नाही नोटबंदीचा निर्णय देशभक्तीचा कसा असू शकतो याच स्पष्टीकरण आपल्याला नरेंद्र मोदींनी दिलं नाही आपल्याला मात्र नोटबंदीच्या निर्णयामध्ये देशाच्या जनतेला मोदी साहेबांनी या ठिकाणी वेड्यात का भावानं या महानगरपालिकेच्या निवडणुकीत आपल्या सर्वांना मी सांगायला आलो फार काय बोलण्यासारखं नाही पण ज्या वेळेस नरेंद्र भाई मोदींच्या मनात या देशामध्ये स्मार्ट सिटी करायचा निर्णय आला ज्या वेळेस देशात दुसऱ्या क्रमांकावर शहर स्मार्ट सिटी होण्याच्या लायक होत ही पुणे महानगरपालिका होत मोदी साहेब जो विचार तुमच्या डोक्यात येत होता त्यावेळेस आम्ही ती स्मार्ट सिटी पुणे अगोदरच करून ठेवली होती मुख्यमंत्री इथं येऊन पुणे महानगरपालिकेच्या कारभारावरती आरोप करताय आज भाजपच्या ताब्यात असणाऱ्या महानगरपालिका कुठल्या असा जर कुणाला प्रश्न विचारला तर उत्तर आपल्याला देता येणार नाही भाजपच्या ताब्यात असणारी महानगरपालिका पहिली नागपूरची त्या नागपूरच्या महानगरपालिकेचं कुठं नाव येतं <laughs> अरे त्या नागपूरच्या महानगरपालिकेसाठी या संबंध पुणेकरांचा अपमान राज्यातल्या देवेंद्रांनी केंद्रातल्या नरेंद्र सरकारने केला स्मार्ट सिटी मध्ये दुसऱ्या क्रमांकावर येणार पुणे ज्यावेळेस मेट्रो मंजूर करायची वेळ आली त्यावेळेस पुण्याची मेट्रो त्या देवेंद्र फडणवीसांनी आणि नरेंद्र मोदींनी केली नाही क्या विलेज घरज नष्ट था ना ना पुरची वेतनों करने हाँ अपमान या ठिकानी के ले लाए मैं अपने असर बांदा एक समय ऐसा था जब मोदी प्रधानमंत्री के पद पे बैठे उसके बाद छह महीने छह महीने के बाद मोदी साहब ने एक निर्णय लिया मास बंदी का मांसबंदी का निर्णय होने के बाद इस देश में चार राज्यों में चुनाव चल रहा था उनमें से कई राज्यों में उस समय भाजपा का को तो कामयाबी मिली वो कामयाबी मिलने के बाद भाजपा के नेता इस देश में बोलने लगे कि हमने इस देश में मांसबंदी की उसके बावजूद जनता हमारे साथ है आज उन्होंने नोटबंदी की है नोटबंदी के समय भी इस महाराष्ट्र में नगर निगम के चुनाव चल रहे थे उसमें भी बीजेपी को कामयाबी मिली आज बीजेपी के नेता बोल रहे हैं हमने मार्च बंदी की उसके बावजूद जनता हमारे साथ है हमने नोटबंदी की उसके बावजूद जनता हमारे साथ है अगर इस बार अपने हाथों से वोट देते समय गलती हुई मैं कसम से कह रहा हूं ये मोदी साहब नसबंदी किए बगैर चुप बैठे हुए इसलिए हाथ जोड़ के मैं विनती कर रहा हूं अरे आज पुणा बाबती में विचार किया देश एक चौमान पावर जगह रैंकिंग मध्य आईटी सेक्टर मध्य पुणे देशात एक क्रमांक अरे नव्या काळात पुणे आम्ही पाहिलं आठ वर्ष पुण्यात पुन्हा बदल झालाय आज पुणे बदललंय याला कारण फक्त आदरणीय पवार साहेबांचं सा नेतृत्व दादांची विकासाची दृष्टी आणि इथ उपस्थित सर्व मान्यवर नेत्यांचं कष्ट याच्यातून पुणे बदललंय

आज इतना डिफरेंस आ गया है कि हर कोई छटा हुआ गुंडा आज भारतीय जनता पार्टी में जा रहा है आजकल तो कई जेल के कैदी भी ये सोच हैं एक जेल में दो कैदियों की वार्तालाप चल रही थी उस बातचीत में कैदी ने बोला बहुत हो गए गलत काम अब मैं यहां से छूटूंगा तो सीधे काशी जाऊंगा और वहां जाके मैं पवित्र बन आऊंगा दूसरे कई ने बोला भैया तुझे काशी जाने की क्या जरूरत है बाहर निकलते सीधे बीजेपी में चला गया अपने आप पवित्र बन अरे चुनाव जीतने के लिए जिस पार्टी की गली से लेकर दिल्ली तक सरकार है उस पार्टी को अगर गुंडों का सहारा लेना पड़ रहा होगा तो उससे बुरा उस पार्टी की ये दूसरी कोई चीज नहीं हो सकती यहां पर भी मुझे पता चला कि बीजेपी के उम्मीदवार भी गुंडागर्दी कर रहे हैं मुझे कहा गया कि यहां का बीजेपी भी का उम्मीदवार यह कह रहा है कि ये सारे का कुछ मसला है उस मसले में अगर आपने हमें वोट दिए तो ही मैं घर दूंगा नहीं तो नहीं दूंगा भैया आप मुझ पर भरोसा रखो मेरे जैसे एक नौजवान के ऊपर ये पवार साहब ने भरोसा रख के मुझे विपक्ष का नेता बनाया है मैं आपको वचन दे रहा हूं यहाँ अगर इस तरीके का किसी ने भी काम किया तो मैं उसको छोड़ूंगा नहीं सरकार चाहे किसी की भी हो उसको झुकाने की ताकत राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी जरूर आती है इसीलिए आज हमने आज तक आपका विकास किया हमने आपकी सेवा की है इस चुनाव में भी आने वाले समय में आपका वक्त आपका समय वोटिंग के दिन में वोटिंग देते समय राष्ट्रवादी पार कांग्रेस पार्टी के लिए हमें आपका दुआ आपका आशीर्वाद चाहिए मैं बात बोलूंगा नहीं मुझे आगे की एक सवाल मैं इतना आप सबसे विनती कर रहा हूँ गुजारिश कर रहा हूँ चुनाव हम सब के लिए की पूरी आम के लिए ये चुनाव बहुत अहम चुनाव है भाइयों यहाँ पर सभी जाति धर्म के लोग बैठे हुए हैं यहाँ पे बहुत ज्यादा आवाज है मुस्लिम को में भी यहां पे खड़ी हुई है मुझे आपसे दरखास्त करनी है जो हमारी सरकार ने राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने पांच प्रतिशत मुस्लिमों को आरक्षण दिया था जो आरक्षण कोर्ट ने भी सही ठहराया था वो आरक्षण देने की बात अगर आज राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी यहां के बीजेपी और शिवसेना के सरकार को करती है तो बीजेपी कहती है हम मुस्लिमों के खिलाफ है हम मुस्लिम आरक्षण नहीं दे सकते अगर हमने यहां दिया तो पूरे हिंदुस्तान में मुसलमानों को तो आरक्षण मिल जाएगा क्या ये आपकी तो ही नहीं है क्या है इस बात का गुस्सा आपको नहीं आता आज एक बात बताओ मोदी साहब जब चुनाव का प्रचार कर रहे थे लोकसभा का उस समय बीजेपी भी वालों ने एक नारा लगाया था उस पर टीवी पे भी कई सारी आदमी थी उस में एक यार मुझे आज भी याद है उस समय कहा गया था बहुत हो गई महंगाई की मार अब की मार क्या कौन बोल रहा था मोदी सरकार अरे आज जो भी महंगाई भागी है अरे मोदी ने जावे इस महंगाई की चर्चा की क्या वे देशा बोले चारशे रुपये सिलेंडर होता आज सात रुपए सिलेंड